नमस्कार, मैं हूं पीयूष पाठी और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम सितारे हमारे। आप सभी दर्शकों का इस कार्यक्रम में स्वागत। आज बात करेंगे आज के पंचांग की, व्रत त्योहार की, साथ ही हम आपको आपका राशिफल भी बताएंगे। इसके अलावा आज चर्चा करेंगे बटुक भैरव की। जी, सभी प्रकार की विपत्तियों को दूर करने के लिए बटुक भैरव मंत्र का इस्तेमाल करें। खासकर यदि आपकी जन्म कुंडली में 7.5 शनि, अढ़ैया शनि या राहु जैसे ग्रह दोष चल रहे हों और आप बेहद परेशान हो तो क्या करना चाहिए? तो बटुक भैरव की उपासना करनी चाहिए। आज चर्चा करेंगे कि बटुक भैरव की उपासना कैसे करनी चाहिए, कौन सा मंत्र है। इसके अलावा आपके फोन कॉल्स होंगे, आप सीधे फोन करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा फोन नंबर है 077140877। अब से आधे घंटे तक लगातार ये फोन लाइन खुली रहेगी और हमें आपके फोन का इंतजार रहेगा। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, जानते हैं आज का पंचांग। आज शुभ संवत 2078 शक 1943 सूर्य उत्तरायण का माघ महीने के कृष्ण पक्षी प्रतिपदा तिथि है और दिन मंगलवार। आज प्रतिपदा 5:57 तक, पुष्य नक्षत्र रात्रि को 6:10 तक। आज चंद्रमा कर्क राशि में होंगे। आज का राहु काल दोपहर 2:59 से लेकर 4:21 तक। तो दोस्तों ये तो था पंचांग और अब बात करते हैं भैरव की। जी, पृथ्वी पर मनुष्य के रूप में जो भी जन्म लेता है वे सब कष्ट में आते हैं और इन कष्टों की निवृत्ति के लिए हमें कुछ न कुछ करना चाहिए। माघ का महीना सभी प्रकार के पाप, ताप और श्रापों के निदान का महीना होता है। इस मास में ग्रह दोषों को, पितृदोषों को या फिर देव दोषों को दूर करने के लिए अलग अलग उपाय किए जाते हैं। इन्हीं में से एक उपाय है बटुक भैरव मंत्र का जाप। ऐसा करने से, इस मंत्र का जाप करने से सभी प्रकार के कष्टों की निवृत्ति होती है। अब सवाल उठता है कि बटुक भैरव मंत्र का जप कैसे करना चाहिए, कैसे हम इस भैरव के अनुष्ठान को संपन्न कर सकते हैं। तो इस अनुष्ठान को संपन्न करने के लिए आप अपने घर या मंदिर को एकदम साफ स्वच्छ रखें और एकांत कक्ष में बढ़िया रहता है। श्रेष्ठ और निर्धारित मुहूर्त के दिन सर्वप्रथम हल्दी से भोजपत्र पर बटुक भैरव यंत्र का निर्माण करें। यंत्र के मध्य में घी का दीपक रखें, यंत्र के सर्वमुख भैरव जी का चित्र स्थापित करें और हाथ में जल लेकर संकल्प करें कि मैं अमुक नाम वाला, अमुक नाम वाली आज अपने सभी कष्टों की निवृत्ति के लिए बटुक भैरव मंत्र का जाप करूंगे और उसकी निर्मुक्ता के लिए बटुक भैरव देवता का पूजन करूंगे। और फिर आवाहन, स्थापन, यंत्र की प्रतिष्ठा करने के बाद षोडशोपचार से भगवान भैरव की पूजा करें। उन्हें दही बड़ों का भोग अर्पित करें। घी, शहद, मिश्रित जौ, तिल से हवन करें। हवन के बाद यंत्र को अपने पूजा के घर में स्थापित करें और मनोवांछित कार्य सिद्ध होने तक नित्य पूजा अर्चना करते रहना चाहिए। कार्य सिद्ध होने के उपरांत यंत्र को किसी पवित्र नदी में प्रवाहित कर दें। इस अनुष्ठान को आवश्यकता अनुसार 1, 3, 5 बार संपन्न करने से कठिन मनोरथ पूरे होते हैं। अब आइए बात करते हैं बटुक भैरव मंत्र को कितने दिन जपना चाहिए। आमतौर पे 11 दिन 18 माला या 18 दिन 11 माला जपना चाहिए। कुछ लोग 41 दिन भी बटुक भैरव मंत्र का जाप करते हैं। बटुक भैरव मंत्र बड़ा आसान है। ओम ह्रीम बम बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय बम ह्रीं ओम। एक बार फिर से सुन लें। ओम ह्रीम बम बटकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटकाय बम ह्रीं ओम। तो इसके लिए आप सुंदर आटे में थोड़ा सा शक्कर मिला लें और उस आटे का दिया जलाएं और रात्रि काल में स्नान करके निशा काल यानी रात्रि 12 बजे के उपरांत और सुंदर पूर्वाभिमुख होकर के भगवान भैरव का पूजन करें और फिर हाथ में जल लेकर यथा संख्या परमित मंत्र के जप का संकल्प करें और इस मंत्र को लगातार 11 माला 18 दिन या 18 माला 11 दिन जप दें। आप देखेंगे कि आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। खासकर जिस मनोकामना से आपने ये अनुष्ठान शुरू किया हो, अनुष्ठान जरूर पूरा हो जाएगा। तो यदि आप बहुत बड़ी विपत्ति में घिरे हों तो बटुक भैरव मंत्र का जाप जरूर करें। यदि आपकी जन्म कुंडली में शनि दूषित हो, राहु दूषित हो, चंद्रमा दूषित हो, गुरु दूषित हो, ऐसी स्थिति में किसी प्रकार के ग्रह दोष या पितृदोष या देव दोषों की निवृत्ति के लिए आप बटुक भैरव मंत्र का जाप कर सकते हैं। बटुक भैरव मंत्र के जप के बाद में गरीबों को भोजन कराना चाहिए, हवन कराकर तर्पण मार्जन करना चाहिए, आचार्यों को दक्षिणा देना चाहिए और अपने गुरु को प्रणाम करना चाहिए, बड़ों का आशीष लेना चाहिए। ऐसा करने से सारे कष्टों की निवृत्ति होती है। चलिए अब हमारे साथ कॉलर्स जोड़ने का सिलसिला शुरू हो चुका है। हमारे साथ पहली कॉलर है प्रीति जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहती हैं? हाँ सर, ये क्या है, मेरी शादी नहीं हो रही है। ये तो बहुत अच्छा हुआ। क्या आपका नाम क्या है प्रीति जी? प्रीति नाम है जी। बहुत बढ़िया। जन्म है 13 फरवरी 1988। समय? दिन में 10 बजे। जन्म स्थान? जगदलपुर। चलिए
क्या जानना चाहती हैं? शादी नहीं हो रही है? जी। चलिए आइए देखते हैं, शादी नहीं हो रही है। बहुत सारे लोग शादी के कारण परेशान होते हैं, कुछ लोग शादी के कारण परेशान होते हैं। आइए देखते हैं आपकी शादी जल्दी हो जाए, ऐसा क्या तदबीर करें और ऐसा क्या कारण है जिसके चलते शादी में परेशानी है। आपका जन्मलग्न मेष है और आपकी राशि वृश्चिक है। सबसे पहले ये बताइए, आप सर्विस क्या करती हैं? वाणिज्य कर विभाग में वाणिज्य कर विभाग में है और सर्विस करती हैं। ये मैंने प्रश्न इसलिए किया क्योंकि आपके लग्न में बृहस्पति है, इसका मतलब कि आप सर्विस में हैं। सप्तमी शुक्र 12वें स्थान में है, इसलिए शादी में थोड़ी सी परेशानी। करना क्या है, बस एक छोटा सा उपाय। आप जल्दी से किसी विद्वान आचार्य के सानिध्य में बैठ करके और कुंभ विवाह करा लेना निमुख श्राद्ध के साथ में, और दक्षिणा में चीनी, घी और दक्षिणा ये कलश सहित दान करें। आप देखिए कि बहुत जल्दी आपकी शादी हो जाएगी। इसके अलावा एक 8 कैरेट का इटालियन मूंगा, 4 कैरेट का टोपाज पहने, आपकी बहुत जल्दी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। चंद्रलेखा पंडित जी, चंद्रलेखा जी आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहती हैं? नमस्ते पंडित जी। नमस्ते। पंडित जी, मेरे को ये जानना है कि मेरी दीदी का शादी नहीं लग रहा है, और जब भी शादी का रिश्ता कोई भी आता है घर में, तो शादी ना लग के पूरे घर में मतलब परेशानी उत्पन्न होता है। सबसे पहले बताइए कि आपसे बड़ी हैं कि छोटी हैं? मेरी से बड़ी है, मैं घर में सबसे छोटी हूँ। तो आपकी शादी हो गई? नहीं हुआ है, अभी पढ़ाई कर रही हूँ। ओहो, तो सबसे पहले अपने दीदी की डेट ऑफ बर्थ और टाइम और प्लेस बता दें। 1995 14 जुलाई पता नहीं 14 अगस्त है। 14 अगस्त 1995। और जन्म समय? जन्म समय 2:20 सुबह। सुबह मतलब रात का? हाँ, रात का। जन्म स्थान? बिलासपुर, छत्तीसगढ़। बेटा आप क्या करती हो? अभी पढ़ाई क्या कर रही हो? अभी मैं PGDCA कर रही हूँ। आप PGDCA कर रही हैं? हाँ। और दीदी क्या करती हैं अभी? दीदी का सब चीज कंप्लीट हो गया, उनका पूरा स्टडी, अभी ऐसे ही घर में रहती है। दीदी को कोई लड़का पसंद है या था? उसको है एक लड़का पसंद। तो फिर शादी क्यों नहीं कर लेती? क्या? शादी क्यों नहीं कर लेती? वो दूसरे कास्ट का है ना, तो घर में मम्मी पापा लोग मान नहीं रहे हैं। चलिए आइए देखते हैं कि आखिर जन्म कुंडली में ऐसा क्या है जिसके चलते ये पंडित जी ये प्रश्न कर बैठते हैं कि आखिर पसंद है तो शादी क्यों नहीं कर लेती। कारण यह है कि आपकी बहन का जन्मलग्न मिथुन है, राशि उनकी मीन है, शादी यहीं होने वाली है, सप्तमी शनि से आक्रांत है। शादी से पहले एक छोटा सा कुंभ विवाह करा लें। इनकी शादी 12 अप्रैल के बाद तत्काल तय हो जाएगी और शादी इंटरकास्ट ही होने वाली। शादी में कोई ना कोई समझौता करना ही पड़ेगा। तो शादी से पहले एक छोटा सा कुंभ विवाह करा लें। बहन से कहेंगे मंगल का व्रत करें, नमक तेल का त्याग करें, एक 4 कैरेट का अच्छा सा पन्ना, 4 कैरेट का जामुनिया धारण करें, बहुत जल्दी उनकी शादी हो जाएगी। जी, चंद्रकला भैया, चंद्रकला बड़ी बाढ़ है। बताइए चंद्रकला जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी पंडित जी, मेरा नाम चंद्रकला आचार्य है जी। मेरी परेशानी बहुत है सर। परेशानी तो मेरी भी बहुत है, बताएं क्या क्या परेशानी दूर कर सकता हूँ मैं आपकी? यानी कि मैं घर में सबसे बड़ी हूँ सर, सबको देखना पड़ रहा है। परेशानी, घर किराए में दी हूँ, किराए नहीं आ रहे हैं, कुछ नहीं सर मेरे को, और मेरा शारीरिक तकलीफ है थोड़ा सा। चलिए आप सबसे पहले ये बताइए कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? सर वो तो थोड़ा गलत है सर। अच्छा, थोड़ा गलत है। अब ये बताइए कहाँ से बात कर रही हैं आप? जगदलपुर से, यानी कि मेरा जन्म स्थान को माँ सही नहीं बता पाती है। अच्छा, कोई बात नहीं। क्या जानना क्या चाहती हैं? वही मेरी परेशानी मन कब दूर होगा बोल के। आपकी शादी हुई कि नहीं? शादी हो गया। बच्चे? मेरे बच्चे नहीं है, 20 साल हो गया मेरी शादी को। और हस्बैंड है। और आप क्या सर्विस करती हैं? नहीं करती हूँ सर। चलिए आइए देखते हैं। घर की सारी जिम्मेदारी सिर पर है, संतान नहीं है, 20 साल शादी को हो गए। पंडित जी कैसे परेशानियां दूर होंगी? चलिए आइए देखते हैं। आपका जन्म लग्न कुंभ है, राशि आपकी कर्क है, लग्न में बृहस्पति, आप बहुत सदाचारिणी हैं। लग्नेश 12वें स्थान में, हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण संतान में प्रॉब्लम। 11वें स्थान में शुक्र मंगल। मुझे ऐसा लगता है कि आप एक गाय पाल लें और गाय की खूब प्यार से सेवा करें। आप देखिए कि आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। इसके अलावा एक 4 कैरेट का जामुनिया और एक 4 कैरेट का ओपल धारण करें।
रविवार का व्रत करें, नमक का त्याग करें और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, भगवान सूर्य को अर्घ दें। और मैंने कहा है बढ़िया सी गाय पाल लें, देसी गाय पालिएगा। आप देखिएगा कि बहुत जल्दी आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। हमारे साथ हमारी अगली कॉलर है ममता जी। ममता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहती हैं? लगता है ममता जी से बात नहीं हो पा रही है। हमारे साथ त्यागी जी हैं। त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहते हैं? पंडित जी नमस्कार जी, सादर प्रणाम करता हूँ। बताएं, आदेश करें। पंडित जी, मेरी ये देवती है, डेट ऑफ बर्थ बता दें। उसकी 24 अगस्त 2009 और समय है 6:43 शाम को। और देहरादून में हुई उसकी पैदाइश। तो इसका जीवन कैसा रहेगा, इसका भविष्य, इसका स्वास्थ्य, और ये इसके माँ बाप जो हैं इसकी वजह से अलग अलग रहते हैं, एक साथ नहीं रह पाते। क्या कारण है, कैसे? एक बात बताइए, बच्ची के कारण माँ बाप नहीं रह सकते एक साथ? हाँ, उसे ऑटिज्म की प्रॉब्लम हो गई थी। अच्छा, चलिए आइए देखते हैं। हाँ, इस वजह से वो नाना, मैं उसका नाना हूँ, वो मेरे साथ रहती है और वो बाहर सर्विस करते हैं। चलिए, ये तो अच्छा हुआ कि आपके पास नवासी है आपकी। आइए देखते हैं, इस बच्चे का जन्मलग्न कुंभ है और इसकी जो राशि है वो तुला। लग्ने शनि 7वें स्थान में है। मुझे से लगता है हेल्थ के इश्यूज लगातार बने रहेंगे। द्वितीय 12वें स्थान में है। हो सकता है कि कोई परमानेंट डिसऑर्डर भी हो जाए तो कोई बड़ा आश्चर्य नहीं है, क्योंकि द्वितीय जब 12वें स्थान में होता है। इस बच्ची को कोई खास तरह की बीमारी है? त्यागी जी, मेरी आवाज मिल रही है? 2 साल से शुरू हुआ था। हाँ, अब तो बहुत ठीक है वो। नहीं, उसको प्रॉब्लम क्या थी? ऑटिज्म था। ऑटिज्म, हाँ। तो ये ऑटिज्म था, और यही एक कारण है कि जब कभी भी द्वितीय 12वें स्थान में हो तो ऑटिज्म जैसी परेशानी। बहरहाल आपने कहा कि अब तो बहुत अच्छी है, इसका मतलब कि वास्तव में बहुत अच्छी होगी। ऑटिज्म के बच्चों को आमतौर पे काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हो सकती हैं, और ख़ासकर बच्चों से ज़्यादा परेशानी पेरेंट्स को उनकी परवरिश में होती है। बहरहाल इस समय जो दशाएँ चल रही हैं, राहु की महादशा है। राहु की महादशा में केतु का अंतर शुरू हो चुका है। केतु मतलब केतु इनकी जन्म कुंडली में जहाँ बैठे हैं उस पर अगर नज़र डालें तो समझ में आएगा कि केतु इनकी जन्म कुंडली में 6ठे स्थान में है। तो मुझे ऐसा लगता है कि यस, ऑटिज्म एक परमानेंट डिसऑर्डर है, और इसके चलते थोड़ी सी बच्ची के स्वास्थ्य में हमेशा ही परेशानी रहेगी। थोड़ी है ज़्यादा, कभी कम, और इस बच्ची को हमेशा ही केयर करना होगा। अब सवाल यह है कि ऑटिज्म हुआ क्यों ऑटिज्म हुआ? क्योंकि द्वितीय बृहस्पति 12वें स्थान में है। ये एक तरह का मार्केश है, और आमतौर पे ये गर्भ के अंदर ही इस तरह की परेशानियां पैदा हो जाती है, और लग्ने शनि 7वें स्थान में है। तो अब सवाल है कि समाधान बनता है, करना क्या है? कि इसके लिए आप गुरु चांडाल दोषों के लिए अज्ञात पितरों का श्राद्ध कराएं, और साथ में फिर रुद्राभिषेक कराएं, सर्प श्राद्ध कराएं, और इस बच्ची के अच्छे स्वास्थ्य के लिए हर महीने में या हर साल में या हर 6 महीने में जो आपका सामर्थ्य हो सके रुद्राभिषेक कराते रहें, तो ये बच्ची स्वस्थ रहेगी। हमारे साथ अगली कॉलर है ममता जी। ममता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहती हैं? जी पंडित जी। जी बताएं। डेट ऑफ बर्थ? मेरा नाम ममता देवांगन है। डेट ऑफ बर्थ बता दें नवादा बेटा। जिले से हूँ। जी बताइए डेट ऑफ बर्थ। मेरा डेट ऑफ बर्थ है 13/2/92। 13/2/92। समय बता दें। जन्म डेट समय? ऑफ बर्थ 13/2/92 है। जन्म स्थान कोंडागांव। जन्म समय? जन्म समय 8:36। ये क्या सवेरे शाम? जी सुबह। बेटा जानना क्या है? जी मेरा शादी कब होगा ये जानना है। पढ़ाई क्या की है आपने? पढ़ाई BSc फाइनल ईयर कंप्लीट। तो नौकरी क्यों नहीं कर लेती हो? नौकरी कर रही हूँ मैं। क्या करती हो नौकरी? जी गवर्नमेंट सर्विस है, पर संविदा में हूँ, प्यून में हूँ। चलिए आइए देखते हैं। देखिए इस देश का परम सौभाग्य है कि BSc लड़की जिसने साइंस से बैचलर की डिग्री ली हो वो प्यून की नौकरी करती है। बहरहाल बेटा आपको नौकरी मिली, यही बहुत बड़ी बात है। ये इस देश का दुर्भाग्य। चलिए आइए देखते हैं। आपका जन्मलग्न मीन राशि आपकी वृषभ है, आपके सप्तमेश बुध 12वें स्थान में है। तो शादी में थोड़ी सी परेशानी, क्या करना चाहिए? तो शादी से पहले एक छोटा सा कुंभ विवाह भी करा लें, और एक 4 कैरेट का अच्छा सा मूंगा, 4 कैरेट का टोपास पहने। 1 वर्ष के भीतर आपकी शादी हो जाएगी। हमारे साथ अरुणा जी हैं। अरुणा जी आपका बहुत बहुत स्वागत। बताइए क्या जानना चाहती हैं? नमस्ते पंडित जी।
थोड़ा ऊंचा बोलेंगे बेटा, समझ में नहीं आती बात। थोड़ा अरुणा जी जोर से बोलिए। अच्छा पंडित जी, मुझे अपने बच्चे के बारे में पूछना है। हाँ, बच्चे की डेट ऑफ बर्थ बता दें। 18/8/2008। और जन्म समय बता दें। जन्म समय सुबह 6:10। और जन्म स्थान बता दें। गुड़गांव। जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं? उसकी पढ़ाई लिखाई करियर के बारे में। लड़का क्या, लड़की है कि लड़का? लड़का है। बहुत बढ़िया। आप क्या बनाना चाहती हैं? आप क्या चाहती है कि बच्चा क्या बनना चाहिए? हाँ पंडित जी, वो ना कहना नहीं मानता, पढ़ता लिखता नहीं है अच्छी तरह से मन लगा के। हाँ तो पक्का नेता बनेगा, ये बड़ा आदमी बनेगा। हमारे यहाँ जो बहुत पढ़ते लिखते हैं वो डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं, और जो थोड़ा और कम पढ़ते हैं वो अभी तो पंडित जी पढ़ने में अच्छी तरह ध्यान देता नहीं है, गलतियां करके नंबर गवाता है अपने, और कहते रहते हैं पढ़ ले। तो बस इसकी तरफ से परेशानी सी रहती है कि ये बच्चा क्या पढ़ेगा। चलिए ये देखते हैं। हमने कहा कि इस देश में ये एक बड़ा सौभाग्य है कि जो सबसे कम पढ़ा लिखा होता है वो देश का नेता होता है। उससे थोड़ा ज़्यादा पढ़ा लिखा इस देश में ब्यूरोक्रेट होता है, उससे ज़्यादा पढ़ा लिखा इंजीनियर होता है, और उससे ज़्यादा पढ़ा लिखा उसका सबॉर्डिनेट होता है, और जो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है वो प्यून होता है ना। तो ये बहुत इस देश का सौभाग्य है, चिंता की कोई बात नहीं है। अगर ये बच्चा नहीं पढ़ता है तो भी इस देश में, कम से कम हिंदुस्तान में तो नेता बन ही सकता है। चलिए आइए देखते हैं इस बच्चे का जन्म लग्न किसी नेता बनने के लायक है कि नहीं। इस बच्चे का जन्म लग्न सिंह है और इसकी जो राशि है वो कुंभ है। लग्न में सूर्य बुध है। हालांकि ये तो मैंने हाथ से किया, मगर मैं पक्के तौर पर कहता हूँ, मैं रहूं या ना रहूं, ये बच्चा बहुत बड़ा आदमी बनेगा और ये चक्रवर्ती सम्राट बनेगा। मेरी तरफ से आशीर्वाद ले लीजिए। इस बच्चे के दूसरे स्थान में मंगल है, इस बच्चे के 5वें स्थान में बृहस्पति है, 7वें स्थान में चंद्रमा, 6ठे स्थान में राहु, 12वें स्थान में केतु। ये बच्चा दुनिया पर राज करने के लिए बैठा हुआ है। इस बच्चे को डांटिएगा नहीं, डरवाइएगा नहीं, और इस बच्चे से कहिए कि सिर्फ हनुमान चालीसा का नित्य पाठ कर लिया करे। बस इतना ही कर लीजिए और आप देखिए कि आगे चल कर के आपका बेटा बहुत बड़ा आदमी बनेगा। बच्चा बहुत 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 आशीष का बच्चा है। आप इसे खूब प्यार करिए और अपना परवरिश का काम करिए, अच्छे से खिलाइए पिलाइए, स्वस्थ रखिए, और इसकी पढ़ाई पर थोड़ा सा ध्यान देते रहिए। बाकी सारे अपने समय पर आने पर बच्चा बहुत अच्छा पढ़ेगा। इस समय जो ग्रह दशाएँ चल रही हैं वो ग्रह दशा मुझे ऐसा लगता है कि 13 साल है ना, 13वें साल में बच्चों में थोड़ा सा डाइवर्शन होता है, मगर जैसे ही बच्चा 2025 आएगा बच्चा बहुत अच्छा पढ़ने लगेगा और आपको कभी शिकायत नहीं होगी इस बच्चे की। जी तो अब आपसे विदा लेते हैं इस भरोसे के साथ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते होंगे, मास्क पहनते होंगे, और साथ में कम से कम भीड़ भाड़ इलाकों से दूर रहेंगे। हालांकि खबरें बहुत अच्छी नहीं है, लगातार कोरोना तेज़ी से फैल रहा है, आपको भी उससे बचना चाहिए, पर आप सावधान रहिए। इसके अलावा आपके मन में बहुत सारे सवाल हो सकते हैं। आज पंडित जी एकदम खाली हैं ऑफिस में, तो 11 बजे से लेकर रात 8 बजे तक पंडित जी का नंबर ढूंढिए गूगल में, प्रिया शरण त्रिपाठी, पंडित जी का नंबर हासिल करिए, प्यार से बात करिए, देखते बहुत अच्छा लगेगा। आपके फ़ोन कॉल्स आने पर आप उन कॉल्स का इंतज़ार भी होगा। कल हम फिर हाजिर होंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक मुझे दी इजाज़त। नमस्कार।